बहुत सारे पेड़ लगे हुए हैं। कौन से पेड़ कटे हैं ये अभी मेरे को पता नहीं है कौन से पेड़ कहते हैं, लेकिन हम अपनी डेस्टिनेशन पे अच्छे से पहुंच चुके हैं। वहाँ पे देखो साइकिल्स भी हैं। यहाँ पे एक अंकल आ रहे हैं, साइकिल भी है, बहुत सारे लोग भी हैं। गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं, बट यहाँ पे थोड़ा सा कोड़ा है, कोई बात नहीं, बैठने की जगह है। वहाँ पे देखो कितना गहरा है, देखो फिर जूम करके दिखाता हूँ। देखो ले सकते हैं यहाँ से, जगह ऐसी है जहाँ पर उतरने में खतरा है। हाँ धीरे धीरे हम चढ़ सकते हैं, कोशिश करते हैं। तो आगे दिखाते हैं, थोड़ा सा चढ़ते हैं। अब हम बैठते हैं, थोड़ा देर आराम करते हैं। सुबह का टाइम है, बैठ के थोड़ा प्राकृतिक ताजा आनंद उठाते हैं। थोड़ा योगा करते हैं बैठ के, 2-3 मिनट सांस को धीरे धीरे लेते हैं, धीरे छोड़ते हैं। कपालभाति हम करते हैं, धीरे से सांस को छोड़ेंगे, झटके से सांस को छोड़ेंगे और फिर कपालभाति शुरू करते हैं। गाइस अभी हम बाहर की तरफ थोड़ा वॉकिंग के लिए जा रहे हैं, थोड़ी नई जगह हम एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो हम अभी यहाँ पे सीट है। ये कौन सा पेड़ है ये देखता हूँ, शायद पीपल का लग रहा है। तो ये मेरे पापा ऐसे हैं। यहाँ पे ये पता नहीं क्या गिरा है। एक ये पेड़ है, मैं एक बार चढ़ के दिखाता हूँ। ऐसे मेरे को चढ़ना ज्यादा आता नहीं है, कोशिश करेंगे। कोशिश करने वाले कभी हार नहीं होती। अभी मैं चढ़ रहा हूँ पेड़। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती और कभी मेहनत बेकार नहीं जाती है। देखो हर्षित ने चढ़ना शुरू कर दिया है और नहीं नहीं कुछ नहीं गिरेंगे और हम कोशिश कर रहे हैं चढ़ने की। धीरे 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 ही इज ट्राइंग टू गो अप एंड अप। यस काफ़ी ऊपर तक जा चुके हैं। कीकर का पेड़ है, वैसे बहुत डेंजरस है, इसमें कांटे भी होते हैं, आप देखें। डेंजरस हो सकता है ये, मेरे को थोड़ा डर लग रहा है वापस आने में। पहली बार चढ़ रहा हूँ पे, पहली बार नहीं हो गया थी। तो गाइस अभी उतरने में थोड़ा मैं सीट को देता हूँ, यहाँ पे कूदूँ और शायद छोड़ने सकती है।
बट कोई बात नहीं, दिख रहा है बिल्कुल गोल। पहली बार देखा मैंने तो ये। तो गाइस हम उस जगह से निकल चुके हैं। मेरे पापा कहते हैं बहुत गहराई है यहाँ पे, तो आप पास मत जाओ, तो आप गिर सकते हो, तो आपको चोट लग सकती है। तो अभी आप देख सकते हो चारों तरफ दिखाते हैं। गाइस जहाँ पे मैंने आपको गहराई दिखाई थी वहाँ पे थोड़े लोग हैं, मतलब लोग जाने की कोशिश कर रहे हैं। देख सकते हो आप। मैं अभी उस पे जहाँ पे बैठते हैं उस पे थोड़ा खड़ा हो चुका हूँ। देखो यहाँ पे कितनी गहराई है। हम पहुंच चुके हैं अपने डेस्टिनेशन पर। आप देखें नज़ारा बहुत अच्छा है और चारों तरफ अगर आप नज़र दौड़ाते हैं तो बहुत ही हरियाली है, पत्थर है और हम लोग धीरे धीरे वॉक कर रहे हैं यहाँ पर। बहुत ही अच्छा नज़ारा है, हवा भी बहुत अच्छी है और स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी है। तो हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं आगे की तरफ, लेकिन यहाँ से गहराई भी है। तो आपको दिखाएंगे जरूर कि कितना गहरा है, काफ़ी गहरा है यहाँ से। पीछे से ज़्यादा नहीं दिखाएंगे, गहरा है काफ़ी गहरा। बट हम लोग कोशिश कर सकते हैं करने की। यहाँ से खतरा तो है, बताएंगे कैसे? खतरा तो है।